cuties, so let's unpack this order with me। तो मुझे ट्राइपॉड रिसीव हुआ, ये ओवरहेड ट्राइपॉड है। अगर आपका भी मेरी तरह आर्ट एंड क्राफ्ट का चैनल है या फिर कुकिंग और स्टिचिंग का, तो ये बेस्ट है। ये ओवरव्यू एंगल लेने के लिए बेस्ट होता है। ये टेबल के साथ अटैच हो जाता है और हम इससे डिफरेंट डिफरेंट एंगल्स को एक टाइम में शूट कर सकते हैं। ये मुझे तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा और बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। ये लॉन्ग और शॉर्ट दोनों वीडियोस बनाने में हेल्पफुल है। और आपको ये कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना, और वीडियो पसंद आई हुई वीडियो को लाइक करना। बाय।